तो अभी जैसे कि सभी ने देखा, सभी ने तो क्या ही देखा यार, मैं क्या बोले यार। हाँ तो हमें हमारे रूम्स मिल गए हैं और लड़कियों के रूम्स इधर हैं, नीचे हैं। और हम सब क्या, ये देखो भाई साहब इंजीनियर, खूबसूरत इंजीनियर, सबसे खूबसूरत इंजीनियर, कैमरामैन और खूबसूरत इंजीनियर। और ये पीछे भाई ये फौजी, एक आगे चला हुआ है हमारा कमांडो। और अभी मैं आपको एक बहुत ही सही चीज़ बताता हूँ यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे पैराग्लाइडिंग करते हुए देखे मैंने। तो यार एक सेकंड रुको यार, ये ऊपर देखो, ये जो साइड है ना, ये त्रिउंड का ट्रैक। और ये जो आपको पीछे पहाड़ दिख रहा है ना बड़ा वाला, भाई इस पहाड़ पे आपको बर्फ मिलेगी। और ये रॉक का है, मतलब ये रॉक क्लाइंबिंग के लिए है। ये ना खड़ा पहाड़ है एकदम रॉक का, जिसके ऊपर मतलब रॉक क्लाइंबिंग होगी। कोई ट्रैकिंग का कोई ट्रैक ही नहीं है भाई, मतलब एकदम सीधा पहाड़ है, जानलेवा पहाड़ है ये। वो पहाड़ जो है वो रॉक वाला है पूरा, सिर्फ रॉक वाला है ना। कभी जाएंगे, कभी फिर से आएंगे तब क्या होता है। और हम नीचे वेट कर रहे हैं, तो चलते हैं हम नीचे। नीचे वेट कर रहे हैं भाई, अपना वीआईपी बंदों का वेट हो रहा है भाई, वीआईपी बंदों का। क्या कैमरा सेट हो रहा है। तो सामने की तरफ देखो आप लोग, मतलब ये देखो नीचे ब्रिज है, सामने की तरफ ब्रिज है। और सही है भाई, एकदम झकास एकदम। यहाँ पे हमारी चेस घोड़े यहाँ पे अपने कपड़े सुखाएंगे इसके ऊपर। यो भाई लग रहा है तो कतई जहर लग रहा है, तू ही तू है भाई, बाकी सब पानी कम है। तू बस दीक्षित बाल कर लेता ना, तू भाई मेरे को नहीं यार बाल बुल क्या सेट करने भाई, जरूरी नहीं करने। सेक्सी ओपी बाप तो रहता मस्ती में, बड़ी बुला दूं मैं सस्ती में। यार गलत है यार, है ना। लव बर्ड्स एक्चुअली फ्रेंड्स हैं, लव बर्ड्स नहीं है, बट गलत लाइन चली जाती है फिर लव बर्ड्स बन जाते हैं, और कुछ नहीं है। हाँ दिखा ले कैमरे पे, दिख मेरी तरफ भी है कैमरा। मिडल जा रहे भागसू की तरफ, राइट। तो जा रहे भागसू की तरफ। यार इस बंदे को ना, ये इंजीनियरिंग कर रहा है ना भाई। ऊपर तेरे को था जितने बंदे थे सारे इंजीनियर थे, ठीक है ना। एक हाँ, एक तो वो भैया भी इंजीनियर थे, एक ने भाई एमटेक की है, पता है एमटेक की है, फिर भी यहीं पे लगे। ये साला क्या कहाँ जाएगा भाई तू? कौन है इंद्री? कौन पता नहीं, मेरे को नहीं मिला। वो मिला हमें हैट वाला, हाँ एंड्री। वो भाई एमटेक की है उसने, बीटेक भी नहीं, एमटेक। नहीं यार मतलब उसकी ठीक चली हुई है इस वक्त। चल सही है, सही है वैसे यार। देख तू उधर से सीधा तुम उठोगे ना, सीधा व्यू पॉइंट है। क्या हुआ? वो लग गया। दीक्षित भाई हमें दिखा दिया करो, हम आपसे पबजी खेली है, चिकन डिनर किया है यार। तुम बहन के ओ भाई साइड जाओ। तो अभी हम जस्ट एंटर किए हैं भवतुनाथ टेम्पल में, और उसके ऊपर भी काफ़ी सही व्यू है। तो वादी है वो भाई, यहाँ पे स्विमिंग पूल है लेकिन खाली है, पानी कम स्पीड में पानी भरा जा रहा है। और दैट्स ऑल तो क्या भी देखते हैं आगे क्या क्या, क्योंकि फर्स्ट टाइम में तो धूप पड़ रही है, साफ नहीं आ रहा कुछ। नेक्स्ट लेवल है। अभी हम चले हैं यहाँ पे वाटरफॉल की तरफ, और पीछे टेंपल रह गया। और ये भाई काफ़ी अच्छी हाइट है, काफ़ी अच्छा रोड एकदम, मतलब कचरा पता नहीं यार कौन फेंक देते हैं यहाँ पे। यूज डस्ट लिखा हुआ है फिर भी फेंका हुआ है सामने, मुंह के सामने फेंक दिया हुआ है। ऊपर तक हम जाएंगे, वाटरफॉल सामने की तरफ है, दिख गया मेरे को। और भाई ये इंजीनियर्स कॉल पे रहते हैं, तो कितने बजे तक वापस आ जाएंगे? क्या हम आ जाएंगे, बस वाटरफॉल तक जाएंगे फिर आ जाएंगे। हाँ हम 4 बजे तक आ ही जाएंगे, वाटरफॉल तक जाएंगे फिर आ जाएंगे। इतने वाला है। क्या क्या खाना? दाल कुछ चावल, दाल चावल और तो अभी खाने के बाद फिर डन हो गई कि अभी हम आके के 4 बजे तक खाना खाएंगे। मैंने मेन्यू बता दिया कि हम क्या क्या खाएंगे, क्योंकि अपने नोन है वहाँ पे जिनका होटल है। और चले हुए हैं भाई, चढ़ाई काफ़ी खड़ी है भाई, इधर ही थक गए।
उधर जाते वक्त क्या हालत होगी कोई पता नहीं है। क्वाइट इम्प्रेसिव। सी भाई ब्लॉगर छोड़, मेन्यू हो गया हमारा, ठीक है। हम खा रहे हैं दाल चावल मिक्स वेज राजमा चपाती, ठीक है। सांस चढ़ गई है, ठीक है। सामने की तरफ यार ठीक है, ऐसा पत्थर है। अरे वही है स्लेट वाला पत्थर है ना। ट्रेडिशनल घर होते हैं या कुछ भी होता है, उनके ऊपर जो स्लेट्स लगी होती है वो इन्हीं पत्थर से आती है। और ये भाई इंजीनियर साहब, पता है बाप को मत तेरे को तो नहीं बता रहा हूँ मैं। ये देखिए क्या ए भाई टॉनी साहब के हैं और फट चुकी भाई। टॉनी को देख चश्मा लगा के। ओह सॉरी, ये यहाँ पे पानी और रेड बुल दे रहे हैं। तब तक मैं आपको यहाँ पे क्या स्लेट्स में भाई नीचे वो बस ग्राउंड देखो कितनी दूर है, काफ़ी ऊपर आ गए हैं। कल तो इससे भी ऊपर जाने का है। क्या होगा भाई? ये भाई ये इधर थक गया, आगे क्या करेंगे? ये क्या ही करेंगे भाई ये लौंडे। भाई इसको छोड़ के बाकी क्या, इसको और मेरे को। ऋषभ कहाँ है? चला गया वो भाई ये एक बंदा तो पहले चला गया। और तो अभी हम जस्ट यहाँ पे पीछे पानी की बोतल और रेड बुल और थक, मतलब एक तो हमने रेस्ट जरा नहीं की थी, ठीक है, ऊपर से हम थक भी गए थे। कल रात को पूरा रिलैक्स करेंगे फिर। कैमरा इधर करो। देखो भाई दीक्षित भाई के कहने का मतलब है, ये देखो ये बॉटल है ना, तो ये नीचे मिलती है सस्ती 20 रुपए की। इधर कितने की मिली? अगर लोगे ना तो ये आपको या 60 या 70 रुपए की मिलेगी। तो भाई देख लो, आप नीचे से ही अपनी बॉटल कैरी करके आया करो जरूर। और ये वाटरफॉल जिसके लिए हम आ ही रहे थे स्पेशली। और भाई घर जाने का मन नहीं कर रहा है भाई, इधर ही घर बना लेते हैं, मैं तो बोल रहा हूँ। मेरे को इधर ही घर दे दे यार, मैं इधर ले लूँगा मजाक नहीं। तो वाटरफॉल ये रह गया नीचे ना, है ना। वाटरफॉल नीचे रह गया, ऊपर से जहाँ से पानी आता है उस तरफ ही चले हैं। तो बंदों की भाई बुरी हालत है, हमारी बुरी हालत नहीं है, ठीक है। अपन चलेंगे, मंजिल तक पहुँचेंगे, ठीक है भाई। मर के चले हैं यार बंदे, यार क्या है ये यार। यहाँ पे थक तो हम ही चुके हैं, पर इतने नहीं जितने कि ये सब थक चुके हैं। और वो नीचे तक दिखेगा नहीं यहाँ से भाई, आंखों से नहीं दिख रहा है। तुम्हें तो क्या ही दिखाऊंगा मैं भाई, इतने व्लॉगिंग कैमरा भी नहीं है हमारे पास एक्सपेंसिव जी, जो आपको दिखा सकें नीचे तक। और वाटरफॉल तो नीचे रह गया भाई, ऊपर तक जाएंगे भाई। ओ ये पानी कौन सा आता है? हेलो, अरे अभिनव, हिमालय का पानी है शगुन, ये पानी कौन सा है? अरे हिमालय का ही है, और कहाँ का? हिमालय का पानी पता नहीं यार कहाँ का पानी, नॉट श्योर अबाउट दैट। एंड चलते पट्टी चली है। कह दीजिए तो क्या कहना चाहेंगे आप, आपकी क्या हालत है इस वक्त? और मेरे से पूछा, गालियों के लिए तैयार है? कुछ क्या ऐसी हालत जीना पड़ा है तेरी भाई। आगे मिलते हैं। तो अभी हम शिवा कैफ़े पहुंच चुके हैं। और इन कैफ़ेज़ की एक ख़ास बात है कि यहाँ पे ट्रेडिशनल टाइप है ना, थोड़े वॉल्स इनकी देख सकते हो भाई, वॉल्स इनकी बहुत मतलब सेक्सी वाली हैं। तो फोटोज खिंचवाना है कि बैठ जा, रेस्ट कर ले। भाई पसीना पड़ रहा है, हैंकी भूल गए हैं। और हाँ नहीं पता नहीं भाई कहाँ से आता। और ये हमें साथी में, ये हमारा छोटा ऋषभ,
ये हमारा छोटा रिश्व था नीचे, ये बड़ा रिश्व है। तो अभी हम यहाँ पे शिवा कैफे में हमने कुछ खाना, मतलब मैगी खाई और कोल्ड कॉफ़ी पी, और ज़्यादा सही नहीं थी कोल्ड कॉफ़ी ना मैगी। ओए बहुत गाली होगी भाई। भाई मैं दूंगा तेल के। अब भाई नीचे की तरफ देखो भाई, झक्कास व्यू। एक सेकंड रुको। ओए क्या नहाने चली तू? भाई व्लॉग तो हाँ मैं इधर बैठूंगा, मेरा फोटो खींचना है बस। एंड व्हाट्स अप दीपांश, हाउ यू डूइंग? I'm great, bro. तो अभी हम नीचे की तरफ आ रहे थे वापिस, तो हम ऊपर मतलब फोटोज वाटोज खिंचवा रहे थे, आपको दिख जाएंगे। तो नीचे आते हमने ऊपर जाते वक्त नोटिस नहीं किया था। तो ये देखो यार, चेंज लिखा हुआ है यहाँ पे, और इसके अंदर जो भी है ना वो यूज चीज़ें हैं। मतलब क्या नहीं, मैंने तब नहीं किया, मैं तब चेक कर रहा था कितनी स्टोरेज दे रहा था यार। पता खाते पीते व्लॉगिंग नहीं करता हूँ मैं, खाते पीते व्लॉगिंग नहीं करता हूँ मैं। हमारा ना लग गया बीच में। तो अभी हम घूम रहे हैं मैकलोड की मार्केट में, और 6 बजने को आया, 15 मिनट बाकी 6 बजने को। और हम थोड़ी इन्होंने बैंक से पैसे भी निकाल लिया, और हमने खाना भी खा लिया था। खाना हमने तब मिस कर दिया था, तो खाना तो भाई मतलब अपना ये जो इंजीनियर है ना भाई साहब, इंजीनियर अपनी शक्ल दिखा दीजिए एक बार फिर से। इंजीनियर के मामू का रेस्टोरेंट था, तो फ्री में खाना था भाई साहब। गेस्ट थे हम, मतलब एक तरह से। ओह खाना अच्छा था वैसे, ऊपर से तो अच्छा ही था। उधर शिवा कैफे से तो मतलब मच बेटर। और अभी मैकलोड की मार्केट में हम, और ये वाहियात लॉन्डो की नज़र वाहियात जगह पे है मेरी कहीं इसकी। तो देखो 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 कहता है आ गया। रात हो चुकी है, इट्स अबाउट 6:30। और जगह कैंप्स, बड़े कैंप्स, हमारे कैंप्स, और एक कैंप में 6 बंदे आराम से आते हैं। और गर्ल्स भी अपने रूम में हैं, वो भी थोड़ी देर आ जाएंगी यहाँ पे, एंजॉय करेंगे, बॉनफायर होगा, सब होगा। ओके, थक चुके हैं, थोड़ा रिलैक्स करेंगे, देन में पार्टी अंदर का देखते क्या हो रहा है। रुक जा, इसको खोल दे पूरा। टेक टू ओके, टेक 2। तो चलो देखते हैं अंदर का क्या हाल है गाइस। भाई अनबॉक्सिंग होगी टेंट की यहाँ पे है। चलो तो बाद में मिलते हैं बॉनफायर में। शायद वो अगला व्लॉग होगा, क्योंकि व्लॉग बहुत लंबा हो गया, एडिट करने में बहुत टाइम लगेगा। 2 GB का तो ही होगा लगभग। बाय, सी यू देयर।